أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور بہت اہم فرمانے والا ہے، لوگو بندگی اختیار کرو اپنے اس رب کی جو تمہارا اور تم سے پہلے جو لوگ وہ گزرے ہیں ان سب کا خالق ہے، تمہارے بچنے کی توقع اسی صورت سے ہو سکتی ہے، وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے زمین کا فرش بچھایا اور آسمان کی چھت بنائی، اوپر سے پانی برسایا اور اس کے ذریعے سے ہر طرح کی پیداوار نکال کر تمہارے لیے رزق بہم پہنچایا، بس جب تم یہ جانتے ہو تو دوسروں کو اللہ کا مد مقابل نہ ٹھہراؤ، اور اگر تمہیں اس امر میں شک ہے کہ یہ کتاب جو ہم نے اپنے بندے پر اتاری ہے یہ ہماری ہے یا نہیں، تو اس کے مانند ایک ہی صورت بنا لاؤ، اپنے سارے ہم نواؤں کو بلا لو، ایک اللہ کو چھوڑ کر باقی جس جس کی چاہو مدد لے لو، اگر تم سچے ہو تو یہ کام کر کے دکھاؤ، لیکن اگر تم نے ایسا نہ کیا اور یقیناً کبھی نہیں کر سکتے تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر، جو مہیا کی گئی ہے منکرین حق کے لیے۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اس دعا کے ساتھ جو کچھ مطالعہ ہے وہ آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق بات کہنے کی اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ چند آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں اور ترجمانی آپ کے سامنے پیش کی۔ یہ سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع کی ابتدائی آیات ہیں، اور سورہ بقرہ کا آغاز کچھ اس انداز سے ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ الاکرام ذالک الکتاب لا ریب، کہ الاکرام یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں، اور پھر فرمایا گیا کہ ہدل للمتقین، ہدایت ہے تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے، پھر ان کی صفات بتائی جاتی ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں، اور ان کے مقابلے میں منافقین کی پھر صفات بتائی جاتی ہیں کہ جو لوگ اس ہدایت سے محروم رہ جائیں گے ان کی کیا صفات ہیں اور ان کا کیا معاملہ ہے۔ اس پوری تمہید کے بعد اللہ رب العالمین نے اس رکوع کے اندر تمام انسانیت کو، بنی نوع انسان کو مخاطب کر کے اپنی بندگی کی دعوت دی اور فرمایا کہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، کہ کس کی بندگی اختیار کرو، کس کے حکم کی، کس کی مرضی کی پیروی اختیار کرو، اس کی جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، اور صرف تمہیں ہی نہیں بلکہ تمام انسانوں کو جو تم سے پہلے ہو گزرے ہیں اور جو آگے آنے والے ہیں، سب کو پیدا کرنے والی وہی ذات ہے۔ اور پھر فرمایا کہ تمہارے بچنے کی، تمہاری نجات کی صورت اسی طرح ہے کہ تم اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اس سے ڈرو اور ڈرتے ہوئے اس کی بندگی اختیار کرو۔ پھر فرمایا کہ کون ہے وہ خالق جس نے نہ صرف تمہیں بنایا بلکہ زمین کو بنایا، اس نے آسمان کو بنایا، پھر وہ نظام جس کا تم دن اور رات مشاہدہ کرتے ہو کہ آسمان سے پانی برستا ہے اور اس کے نتیجے میں تمہارے لیے رزق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نکالتا ہے، وہ پورا کا پورا نظام اسی رب نے بنایا، اسی کی بندگی کی یہاں پر دعوت دی جا رہی ہے۔ فرمایا گیا کہ فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، کہ پس جانتے بوجھتے اللہ کا مد مقابل کسی کو نہ ٹھہراؤ، یعنی اس نظام کو دیکھنے کے بعد جب تم یہ جان لیتے ہو کہ اللہ ہی اس کا بنانے والا ہے، اور اس کے باوجود پھر تم اس تک پہنچنے کے لیے مختلف
सिफारिशी ढूंढते हो, मुख्तलिफ सहारे तलाश करते हो और उसका मद्दे मुकाबिल ठहरा लेते हो। किसी को कहते हो कि ये रिस्क देने वाला है, ये बारिश बरसाने वाला है, ये औलाद देने वाला है, तो ये ना करो, बल्कि इन तमाम रवैयों के मुकाबले में अल्लाह की खालिस बंदगी को इख्तियार करो। इसकी दावत दी गई तमाम बंदों और इंसान। तो ये बुनियादी तौर पर इस्लाम की दावत का खुलासा है जो इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम इंसानियत को मुखातिब करके बयान कर दिया। इसके फौरन बाद जो आयत आ रही है वही आज के हमारे मौजू के हवाले से है, और उसको चुनने का मेरा मकसद ये था कि कुरान के हुकूक जब तक हम कुरान की अहमियत को, उसकी एजाज को हम समझ लें और इस बात को हम जान लें कि ये कुरान अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल करदा किताब है, और न सिर्फ जान लें बल्कि उस पर पुख्ता हमारा यकीन जो है वो कायम हो जाए। तो यहाँ पर जो फरमाया जा रहा है कि वह इनकुन तुम फी रई में मिम्मा नज़लना अला अब्दिना, वही लफ्ज़ जो आगाज में आया था कि दालिकल किताब ला रईब फी, वही लफ्ज़ दोबारा आ गया और यहाँ फरमाया गया कि वह इनकुन तुम फी रई में मिम्मा नज़लना अला अब्दिना, कि अगर तुम्हें इस अमर में शक है कि किताब जो हमने अपने बंदे पर उतारी है हमारी है या नहीं, तो क्या करो कि फतू बिसूरत मिन मिस्ली, तो इसके माने एक ही सूरत बना लो। तो बुनियादी तौर पर इस चैलेंज को जो यहाँ पे इस आयत में दिया गया है इसको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस चैलेंज को समझने के नतीजे में हम कुरान के उस मोजज़े और उस एजाज को समझ पाते हैं जो हमारे अंदर कुरान की जो कुरान पर जो ईमान है उसको पुख्ता यकीन में बदल देता है। तो ये ऐसे ही ये चैलेंज नहीं दे दिया गया बल्कि इसका एक पूरा बैकग्राउंड है। मक्के के अंदर और उसके गिर्द नवाह में पूरे अरब कोई मरकजी हुकूमत कायम नहीं थी, कोई तहजीब उस तरह से मौजूद नहीं थी जैसी कि उस दौर में फारस में और रूम में मौजूद थी, उनके पास कोई टेक्नोलॉजी उस तरह की मौजूद नहीं थी। लेकिन जो चीज़ उनके पास मौजूद थी और वो जिस पर बड़े फख्र का इजहार करते थे वो उनकी जुबान, और उनके यहाँ जो इंटेलेक्चुअल्स का तबका होता था जो माशरे के अंदर सबसे ज्यादा समझें कि फहम रखने वाले और दानिश्वर लोग होते थे, वो इस फील्ड को इख्तियार करते थे, वो जुबान को इख्तियार करते थे और शेर व शायरी किया करते थे। इस हद तक उन्हें अपनी जुबान पर फख्र था कि अपने आप को अरब कहते थे तो दूसरों को अजम कहते थे और अजमी कहते थे, यानी फारस और रूम जो उस दौर की सुपर पावर्स थी जहाँ पे उनकी अपनी मुस्तकिल तहजीब थी, फ़नून थे, टेक्नोलॉजी थी, सारा कुछ मौजूद था, उन सबको वो अजम कहते थे और अजम यानी कि गूंगा कहते थे कि उनके पास जुबान नहीं। तो ऐसी कौम के सामने जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के 40 साल उन लोगों के दरमियान गुजारे थे और वो उनके किरदार की गवाही देते थे और उनसे इस तरह का कलाम उन्होंने पहले कभी नहीं सुना था, तो जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलाम सामने पेश किया तो उनको चैलेंज दिया गया कि तुम तो बड़े बड़े कलाम पेश करते हो, बड़ी बड़ी शेर व शायरी करते हो, इस पर तुम्हें फख्र है तो क्यों ना इस जैसी एक किताब बना लो। सबसे पहला जो चैलेंज दिया गया वो सूरह कसस में आता है कि तू भी किताब मिन इंदिल्लाह, एक किताब तुम भी बना लो जैसी कि ये पेश कर रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन अपनी तमाम उन सलाहियतों के बावजूद वो इस चैलेंज को पूरा नहीं कर सके। फिर उस चैलेंज को छोटा कम कर दिया गया और सूरे हूद में फरमाया गया कि फतू बिआशरी सूअरे मिथली, इस जैसी 10 सूरतें बना लाओ, नहीं कर सके पूरा। फिर यहाँ सूरे बकरा में और सूरे यूनुस में जो आयात आई है उसमें कहा गया कि फतू बिसूरते मिथली, एक सूरत बना लाओ। और एक सूरत का क्या मतलब है कि ऐसी सूरत जिसके अंदर 3 आयात भी हों तो वो एक सूरत हो जाएगी, यानी सूरे असर के अंदर 3 आयात हैं, सूरे कौसर के अंदर 3 आयात हैं और सूरे नसर के अंदर 3 आयात, तो 3 आयात बना लाओ, गोया ये चैलेंज उनको दिया जा रहा है। लेकिन चैलेंज को पूरा नहीं कर पाए और न सिर्फ वो नहीं कर पाए बल्कि सदियों पे सदियां गुजर गई और उस चैलेंज को कोई आज तक पूरा नहीं कर सका।
लोगों ने अटेम्प्ट्स किए इसके ऊपर। सबसे जो मशहूर अटेम्प्ट है वो मुसैलमा कज़्ज़ाब का है, और उसने एक सूरत अपने तौर पर बनाकर पेश करने की कोशिश की अपने जो जो उसके फॉलोअर्स थे उनके सामने। तो उसके अपने फॉलोअर्स ने उसको धुतकार दिया कि ये कैसा कलाम तुमने पेश कर दिया, इसका तो कोई मुकाबला ही नहीं है कुरान के साथ। तो ये समझें कि चैलेंज था जो पेश किया गया, और कहा गया कि वद्उ शुहदाअकुम मिन दुनिल्लाह इन कुंतुम सादिकीन, के अल्लाह को छोड़कर जिस जिस को चाहते हो इस मामले में मददगार बना लो, लेकिन अगर तुम सच्चे हो तो एक काम करके दिखाओ। और फिर इस चैलेंज की इंटेंसिटी को बढ़ाते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इल्लम तफालू, कि अगर तुम ये काम नहीं कर सके कि इस जैसी एक सूरत बना के लाओ, और बिल्कुल नहीं कर सकते, वलन तफालू हरगिज नहीं कर सकते, यकीनन कभी नहीं कर सकते, तो क्या करो कि फत्तकुन नार अल्लती वकूदुहा अन्नास वल, फिर डरो उस आग से जिसका ईंधन बनेंगे इंसान और पत्थर, और जो मुहैया की गई है काफी। तो ये जो कुरान का एजाज है, जो उसका मौजजा है कि इस जैसी एक सूरत बनाने के चैलेंज को कोई पूरा नहीं कर सका, ये हमारे अंदर कुरान पर जो ईमान है उसको पुख्ता और ताज़ा करता है और उसको यकीन के अंदर तब्दील करता है। तो इस तरह के बहुत सारे कुरान के एजाज हैं, और उनके ऊपर मुस्तकिल कई कई किताबें लिखी गई हैं, मुफस्सिरीन ने उस पर बहस की है। मैं चंद मिसालें आपके सामने रखता हूँ ताकि कुरान के हुकूक पर बात से पहले हमारे दिल के अंदर कुरान की जो अजमत है उसका अल्लाह की जानिब से होना वो पुख्ता हो जाए, तो फिर हमारा जो कुरान का इंटरेक्शन है वो खुद ब खुद हम उसकी तरफ माइल होंगे और उसके हुकूक को सुनकर उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। एक और कुरान का एजाज जो हम सब जानते हैं लेकिन आपके सामने तस्वीरें रख रहा हूँ, वो ये कि कुरान दुनिया की वो वाहिद किताब है कि जिसको याद करने वाले और याद रखने वाले दुनिया के अंदर इतनी बड़ी तादाद में, और इस कुरान के हिफाजत, इस कुरान की हिफाजत की जो जिम्मेदारी है वो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद उठाई। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो फरमाया कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, के बेशक हमने ही इस किताब को नाजिल किया था और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो ये जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का वादा था कि हम इसकी हिफाजत करेंगे, तो उस वादे को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस अंदाज में पूरा किया कि आज जो जितने भी मुसहफ हैं उनको दुनिया से ख़त्म कर दिया जाए, कुरान के को प्रिंटेड फॉर्म में ख़त्म कर दिया जाए, कुरान को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ख़त्म कर दिया जाए, नऊज़ु बिल्लाह, तब भी जो सीने हैं उनके अंदर कुरान महफूज, और लाखों की तादाद में पूरी दुनिया में हुफ्फाज़ मौजूद हैं जिनके सीनों में ये कुरान महफूज है और उसके ज़रिए से इसकी हिफाजत हो। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी हिफाजत का ऐसा इंतज़ाम फरमाया, बल्कि एक जगह मैंने एक साहब का सफ़रनामा कहीं पढ़ा तो उन्होंने तذکرہ किया कि रूस में जब बहुत ज़्यादा सख्ती हुई, मस्जिद को बंद कर दिया गया और कुरान के जो मुसहफ़ हैं उनको उठा लिया गया, तो ये साहब किसी सफरनामे पर गए, किसी सफर पर गए वहां पर, और इत्तेफाक से किसी मुसलमान से मुलाकात हो गई, वो अपने घर ले गया और कुछ मोहल्ले के उन्होंने कम्युनिटी के अपने लोगों को बुला लिया। तो इन्होंने पूछा कि मस्जिदें बंद पड़ी हैं, कुरान मौजूद नहीं है, तो आप कैसे अपनी अगली नस्ल तक कुरान को पहुँचाएंगे? तो उन्होंने अपने बच्चे को बुलाया और उससे कहा कि हमें तिलावत करो। उसने तिलावत करना शुरू की और जुबानी जो है वो कुरान सुनाना शुरू कर दी। तो उन्होंने कहा कि हमने जब से ये मामला हुआ हमने अपने बच्चों को कुरान हिफ्ज कराना शुरू कर दिया ताकि इसके ज़रिए से हम अपनी अगली नस्ल तक कुरान को जो है पहुँचा सकें। तो यह कुरान का एक एजाज है कि 14 सदियाँ गुजर गई लेकिन इसके अंदर कोई रद्दबदल नहीं है, और रद्दबदल कैसा नहीं है ये भी एक अहम बात है। सूरह ज़ारियात के अंदर एक आयत है, उस आयत से मैं दो एजाज आपके सामने कुरान के रखता हूँ, हिफाजत के हवाले से भी है और एक और हवाले से भी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वस्समा बनैनाहा बिअय्दिन व इन्ना लमुसिरून, कि हमने आसमान को अपने हाथों से बनाया और हम उसे वसअत दे रहे हैं, व इन्ना लमुसिरून। तो अय्दिन जो हाथ हैं इसके अंदर यानी अलिफ या हमजा है और या है और दाल है, तीन हरूफ आते हैं, लेकिन आप कुरान उठाकर देखें, मुसहफ में देखें, वहां पे या और दाल के दरमियान एक एक्स्ट्रा शोशा लगा हुआ। और मैंने जिस मदरसे से हिफ्ज किया था उसके जो मोहतमिम थे उन्होंने हमें ये बात बताई कि
ये जो शोशा है ये कुरान के इब्तदाई नुस्खों में इसी तरह लिखा हुआ था और उसको पढ़ा नहीं जाता, लेकिन चूंकि उस तरह से लिखा हुआ था तो ये आज तक उसको इसी तरह लिखा जाता है। तो ये सूरह जारियात की आयत है और आप खुद खोलकर कुरान को देखें तो इस हद तक इसकी हिफाजत की का एहतमाम किया गया कि एक शोशा भी अगर एक्स्ट्रा लग गया है किसी कातिब से कुरान को लिखते हुए तो उसको मिटाया नहीं गया बल्कि उसको वैसे ही रहने दिया। और न सिर्फ ये कि ये 14 सदियों तक ये किताब महफूज है, बल्कि इस किताब को जिस जुबान में नाजिल किया गया वो जुबान भी आज तक महफूज। इंजील आप सब जानते हैं कि इस कुरान से 6 सदियां पहले जो है हजरत ईसा का नुज़ूल हुआ, उससे पहले हजरत मूसा का। आज ये तक मालूम नहीं है ऑथेंटिसिटी के साथ कि अनाजील जो है वो किस जुबान में नाजिल हुई, उनकी जुबान क्या थी, और मुख्तलिफ जुबानों में से होती हुई वो आज हमारे दरमियान पहुंची है, और जो उसकी ओरिजिनल जुबान है वो महफूज नहीं। आज के दौर में जो जुबानें हैं उनमें से किसी जुबान में वो जो है वो नाजिल नहीं हुई थी। तो ये भी कुरान का एजाज कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस जुबान को भी महफूज कर दिया कि जिसके अंदर कुरान नाजिल हुआ है। और न सिर्फ ये बल्कि कुरान की जो तशरी है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है, और उस सीरत को भी उसी तरह से महफूज कर दिया गया कि उसका अहतमाम किस अंदाज में हुआ, उसको आप इससे समझें कि इस बात से अंदाजा लगाएं उसका कि किसी भी तारीख को दुनिया में परखने का जो हाईएस्ट पैमाना हो सकता है वहां से मुसलमानों का लोएस्ट पैमाना हदीस के मामले में शुरू होता है। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के ऊपर मुस्तकिल उलूम है, यानी जो रिवायात हैं, जो तो रिवायत के मुस्तकिल उलूम हैं जिनके अंदर तहकीक हुई, जिनके अंदर किताबें लिखी गई, और इस बात को तहकीक करके छान फटक करके मुहद्दिसीन ने जो समझे कि सही रिवायात हैं उनको अलग कर दिया, और फिर दर्जा बदर्जा और ज़ईफ़ और जो मौजू रिवायात हैं उनको बिल्कुल उनसे छांट कर अलग कर दिया। तो ये एक पूरा जो एहतमाम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का की हिफाजत का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की हिफाजत का, वो भी इसी वजह से है कि कुरान को जो है वो महफूज कर दिया जाए और कुरान को उसके जरिए से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के जरिए से महफूज कर दिया जाए। तो ये कुरान का एजाज है हिफाजत के हवाले से। फिर कुरान का एक और एजाज ये है कि इसके अंदर, वो कि ये कोई साइंस की किताब नहीं है, लेकिन इसके अंदर बहुत सारे ऐसे हमें इशारे मिलते हैं कि जो इस बात को साबित करते हैं कि ये कुरान आज से 1400 साल पहले जो बातें बता रहा है वो आज के दौर में जाके डिस्कवर होती है। जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी कि वसमा बनीना इतना, कि हमने अपने हाथों से आसमान को बनाया और हम इसको वसअत दे रहे हैं, तो ये हॉकिंस ने अभी यानी चंद डेकेड्स पहले इस बात को बताया अपनी किताब में। इससे पहले इंसानियत से यानी आशना नहीं थी कि ये जो यूनिवर्स है ये एवर एक्सपेंडिंग यूनिवर्स। अल्लाह के कलाम के अंदर ये बात 14 सदियां पहले मौजूद है कि जो आसमान है उसको हम मुसलसल वसअत दे रहे हैं। फिर जो तफसील बच्चे के जो माँ के रहम के अंदर जो मुख्तलिफ यानी उसकी पैदाइश से पहले के जो दर्जात हैं उसके हवाले से कुरान में मौजूद है, वो आज की तमाम टेक्नोलॉजी होने के बाद कुछ चीज़ें जो है उस तरह से वाज़े हुई हैं। उसकी एक मिसाल है कि स्टेज है उसमें जिसको कुरान ने अलाका है, तो एक साहब ने उस पर तहकीक की, वो सऊदी अरब आए और बद्दुओं से जाकर मिले। उमूमन तर्जुमे में उसको जो है वो खोटे का उस पर तर्जुमा होता है कि जो एक हुक होता है उसकी तरह का शेप होता है आगाज में, जो रहम में जब जो है वो डेवलपमेंट का आगाज हो बच्ची। तो उन्होंने इस पर तहकीक की और तहकीक करने के बाद बद्दुओं से मिलने के बाद उसकी एक रूट पर वो पहुंचे कि अलक जो है वो उस कीड़े को कहा जाता है जिसको हम उर्दू में जोंक कहते हैं, और उसकी जो शक्ल है वो एग्जैक्टली रहम मादर में जो बच्चे की इब्तदाई जो पैदाइश के जो यानी उसकी परवरिश के जो इब्तदाई मराहल हैं उसके अंदर एक मरहले पे वो एग्जैक्टली उसी शेप का होता है। तो ये तो आज इतनी टेक्नोलॉजीज के डेवलपमेंट के बाद इंसान इस बात पर कुदरत रख पाया है कि इतनी अर्ली स्टेज में
उसका मुशाहिदा करे और उसको देख सके। तो कुरान आज से 14 सदियां पहले इसको जो है वो बयान कर रहा है। फिर कुरान की एक और, कुरान का एक और जो एजाज है वो इसके, इसकी तारीख के हवाले से जो पेशन गोइयाँ हैं फ्यूचर की भी और कुछ माजी की ऐसी बातें हैं जिससे इंसानियत यानी मुकम्मल तारीख जो है दुनिया से मिट चुकी थी और इंसानियत जो है उसको जानती नहीं थी और उसको कुरान ने बयान किया है। दो मिसालें मैं रखूंगा, कई इसकी मिसालें हैं। सूरह रूम के अंदर जो आयात आई कि अलिफ लाम मीम गुलिबत रूम, कि रूमी जो है वो मग़लूब हो गए, और फिर फरमाया गया कि मिन बाद ग़लबिहिम सयग़लिबून, कि वो अपनी मग़लूबियत के बाद जो है वो दोबारा गालिब आएंगे, फी बिदअ सिनीन के अंदर चंद सालों में। तो ये जो बिदअ हैं इसका जो मफहूम है वो 10 के करीब यानी मैक्सिमम 10 तक होता है, यानी किसी की उम्र का अगर तस्करा हो किताबों में तो वो उस तरह से लिखा होता है कि उनकी उम्र 60 व बिदअ, के मतलब 60 से लेकर और 70 के दरमियान की कोई उम्र थी जब उनका इंतकाल हुआ किसी किताब का, तो इस तरह से उसको मैंशन किया जाता है। अभी ये आयात नाजिल हुई, अबू बकर रजी अल्लाह के साथ जो है वो एक मुशरिक ने मजाक किया कि तुम्हारे नबी ने तो ये कहा है और रूमी तो ऐसे मगलूब हुए हैं, जो फारिस दोनों सुपर पावर्स थी उस दौर की, उन्होंने तो रूमियों को ऐसा बिछाड़ दिया कि अब ये वापस खड़े हो ही नहीं सकते, ये कोई मुमकिन ही नहीं है कि ये दोबारा से जो है ना वो गालिब आ जाए। तो अबू बकर रजी अल्लाह ने इसलिए सदीक भी उन्होंने लकब पाया कि फौरन कहा कि अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से ये बात अदा हुई है तो यकीनन ज़रूर गालिब आएंगे। और उस पर वो दोनों ने शर्त लगा ली कि 3 साल में अगर वो गालिब नहीं आए तो उनको जो है वो शर्त लगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, फरमाया कि मैंने ये शर्त लगाई है इस बात पर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ उससे कहो कि 3 साल नहीं 10 साल के अंदर अंदर जो है ये आ जाएंगे, हम जो है ना शर्त को तब्दील कर लेते हैं और ऊँटों की तादाद भी बढ़वा दो। तो वैसे ही किया, वो भी तैयार हो गया। उसने कहा कि 10 साल में भी नहीं आ सकते गालिब, और ऊँटों की तादाद बढ़ाने पर तैयार हो गया। तो ये जो प्रिडिक्शन थी कुरान की वो पूरी हुई, और अगली आयत में जो फरमाया गया था कि लिल्लाहि अल-अम्रु मिन क़ब्ल व मिन बाद व यौमइज़िन यफ़रहुल मोमिनून, ये वो वक्त होगा, ये वो दिन होगा जब मोमिनों को जो है वो खुशी नसीब होगी। तो 10 साल के बाद वो अरसा था जब मुसलमानों को बदर में फतह हुई और उसी वक्त रूमियों को फारिस पर जो है वो दोबारा गलबा हासिल हुआ। तो ये कुरान ने एक प्रिडिक्शन की और वो पूरी हुई। तो फ्यूचर के बारे में इसी तरह जो माजी के कुछ अहवाल हैं जो कुरान में बयान हुए, उसका एक मिसाल है कि हजरत मूसा अलैहि सलाम का जो किस्सा जहाँ पर आता है, तो वहाँ पर एक फिरौन के एक दरबारी का एक नाम आता है कुरान में, हामान। तो ये 1500 और 1600 के ज़माने में जब यूरोप का उरूज हुआ और मुस्तशरिकीन ने बाकायदा इस्लाम के ऊपर नकब लगाने के लिए ढूंढना तलाश करना शुरू किया कि किन किन बातों को हम गलत साबित कर सकते हैं, तो उन्होंने ये एक ढूंढ कर लाए एक इंफॉर्मेशन के ये जो हामान है ये कुरान में जो है ना इसको गलत बताया गया, तो फिरौन के दरबार में था ही नहीं, ये तो उससे 1000 साल कबल एक बादशाह गुजरा था, उसके दरबार में ये वजीर था, इसका नाम था हामान। तो बाद में जब इजिप्ट के अंदर जो फिरौन की तहजीब थी उस दौर की, उसके ऊपर जो उसके आसार थे उस पर तहकीक शुरू हुई और पूरा इल्म वजूद में आया इजिप्शनोलॉजी का, तो उसके अंदर फहरिस्तें भी बनी और वो जो पूरी ज़ुबान उनकी सिंबल्स की शक्ल में लिखी हुई थी उसको मुंतकिल किया गया आज की मॉडर्न लैंग्वेज के अंदर और उसको पूरा आर्काइव किया गया। तो जर्मनी और फ्रांस ने इसमें सबसे ज़्यादा काम किया। तो एक साहब को ये शौक हुआ कि मुस्तशरिकीन ये इल्ज़ाम लगाते हैं कुरान के ऊपर, तो हम इसके ऊपर तहकीक करें। तो वो गए फ्रांस में और उन्होंने कहा कि मुझे इसकी एक्सेस दी जाए, मैं इसके बारे से रिसर्च करना चाह रहा हूँ। तो जो उनको इंफॉर्मेशन थी वहाँ नहीं मिल सकी, तो वो जर्मनी गए और वहाँ पर उन्होंने ये लिस्ट हासिल कर ली कि फिर ऑन की जो दरबारी हैं उनके बारे में, जो जो जुबान इजिप्शियंस की पूरी दुनिया से मिट चुकी है उसके अंदर क्या लिखा हुआ। तो दरबारियों की जो लिस्ट थी उसके अंदर कंस्ट्रक्शन का वजीर जो था वो हामान था। और कुरान में जो फिरौन का
कौल नकल हुआ है कि उसने क्या बात कही थी। उसने कहा था कि फौकिद ली या हामान अल तीन फजअल ली सरहन लअल्ली अत्तलिउ इला इलाही। क्या हामान तुम एक बड़ा सा टावर बनाओ, एक स्काई स्क्रेपर बनाओ, मैं उस पर चढ़ के आसमान पे जाके देखूंगा कि उनसे का खुदा है या। तो जाहिर है कि ये बात कंस्ट्रक्शन की वजीर से ही कही जा सकती है, और ये फिरौन जो है वो हामान से कह रहा है, और ये बात जाकर 1600 के भी बाद 1700 में ये 1800 में ये बात जो है वो दुनिया पर वाजे हुई कि हामान नाम का वजीर था जो कंस्ट्रक्शन का वजीर था और फिरौन के दरबार में था। कुरान ने ये बात कोट की है कि हामान से फिरौन ने ये बात कही। इस तरह की बेशुमार मिसालें हैं कि जो कुरान ने माजी के ऐसे किस्सों को बयान किया है कि जो उस दौर के अंदर मिट चुके थे दुनिया से, लेकिन कुरान ने उनको जो है बयान किया है। तो कुरान के बहुत सारे एजाज में से मैंने चंद एक बातें आपके सामने रखी हैं, क्योंकि पूरी किताबें मौजूद हैं। अगर कोई इसका मुताला करना चाहे तो मुआरिफुल कुरान जो तफसीर है उसके अंदर जो आयात मैंने आपके सामने पढ़ी है, इसकी ही तशरीह के अंदर जो साहिब की तफसीर है मुफ्ती मुफ्ती शफी उस्मानी साहब, उन्होंने इसकी उसके ऊपर एक पूरा जमीमा तहरीर किया है। आप उसका मुताला करें तो उसके अंदर बहुत सारी मिसालें कुरान के एजाज के हवाले से दी। अब कुरान का जो एजाज है वो हमारे दिल में उस पर ईमान जो है उसको पुख्ता करता है, और हमारा इंटरेक्शन कुरान के साथ वो बेहतर होता है। तो ये जानना हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि हमें किस तरह से किस अंदाज से कुरान के साथ इंटरेक्ट करना है, कुरान के वो कौन से हकूक हैं जिन्हें हमें अदा करना है, और वो हमारी जिम्मेदारी है, हमारे फराइज में से है कि हम उन हकूक को अदा करें। तो इनको उन हकूक को समझना और उसकी तस्कीर करना हमारे लिए जरूरी है। तो सबसे पहला जो उस कुरान का हक है वो ये कि कुरान पर ईमान लाया है, और जो आयात मैंने आपसे हम तिलावत की थी उसके अंदर इसी बात का तस्करा था कि कुरान पर ईमान लाओ और उसके इनकार से जो है ना तुम जो है वो बचो, वरना तुम्हारा भी मुकद्दर वही जहन्नम होगी जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हो। तो कुरान का जो दूसरा हक है वो ये है कि इस कुरान की तिलावत की जाए, और कुरान की जो तिलावत है यानी कुरान के लफ्जी मानों में भी ये बात शामिल है किरात, उसके हवाले से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो हदीस है हमें वो मोटिवेट करती है। फरमाया कि हर हर हर्फ पर 10 नेकियां मिलेंगी, और फिर तफसील उसकी बताई कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ नहीं बल्कि 3 हरूफ। तो दूसरा हक जो कुरान का है कि उसकी तिलावत की जाए, इस हवाले से बेशुमार हमें कुरान के तिलावत के हवाले से अहादीस मिलती हैं, और उनमें से एक हदीस मैंने आपके सामने रखी। इसी तरह जो तीसरा कुरान का हक है, तरतीब हम आगे पीछे कर सकते हैं, वो ये कि कुरान को याद किया जाए, और इसको जिस हद तक जिसके लिए मुमकिन हो वो याद करे, अपने बच्चों को जिस हद तक मुमकिन हो याद करवाएं। तो कुरान के हिफ्ज के हवाले से भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार अहादीस हैं, जिनमें से एक हदीस ये में फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि साहिब कुरान से कहा जाएगा कि तुम जन्नत में कुरान की तिलावत करते जाओ, और जितने दर्जे चढ़ने चाहते हो ऊपर चढ़ते चले जाओ जन्नत के अंदर, और जहां तुम रुक जाओगे वही वही दर्जा जन्नत में तुम्हारा होगा। तो ये कुरान का एक और हक है जिसकी तरफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मोटिवेट किया है कि हम कुरान को इस हद तक मुमकिन हो याद करने की कोशिश करें। फिर कुरान के हकूक में से बहुत अहम हक हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो ये कि हम कुरान को समझें, और इस हवाले से बहुत सारे मिसकंसेप्शन हैं जो हमारे दरमियान फैलाए गए हैं वो, और वो ये कहा जाता है कि कुरान को समझने से गुमराह हो जाएंगे, और कुरान को समझने से पहले तो 14 या 17 रूम आपको पढ़ने चाहिए। तो कुरान ने खुद इस बात की नफी कर दी, अल्लाह के रसूल अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह शम्स के अंदर ये सॉरी सूरह कमर के अंदर ये बात फरमाई है कि वलकद यस्सरना अल कुरान लिज़्ज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर। 11 मरतबा ये आयात कुरान के एक सूरत के अंदर बार बार रिपीट होकर आई, कि इसमें 2 दफा ताकीद है आगाज में कि दर हकीकत हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया है। तो
यकीनन इसके इसमें से अहकामात निकालने के लिए बहुत सारे उलूम हमें पढ़ने होंगे, लेकिन नसीहत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको आसान कर दिया है हर इंसान के लिए, इसीलिए हुदल लिन्नास कहा गया है। तो इससे नसीहत हासिल करने के लिए कुरान को समझना बहुत ज़रूरी है, और इस इतना इसको समझना आसान है कि इस कुरान के अंदर 78,000 अल्फाज आए, यानी 78,000 कुरान के अल्फाज हैं अप्रॉक्सीमेटली, एग्जैक्ट फिगर थोड़ी सी इससे मुख्तलिफ है, और उसमें से 232 अल्फाज ऐसे हैं कि जो कुरान में 50% जो अल्फाज हैं वो यही 232 अल्फाज अगर आप सीख जाएं और उनकी आपको मुख्तलिफ फॉर्मेशन समझ में आ जाएं तो वही रिपीट हो रहे हैं कुरान में 50% जो है ना वो, यानी 78,000 में से 50% ये सिर्फ 232 अल्फाज। तो 232 अल्फाज सीख कर और उनकी बहुत बेसिक सी मुख्तलिफ फॉर्मेशन को समझ कर हम कुरान के 50% को समझ सकते हैं। तो ये कुरान का एक और बहुत अहम हक है, जो चौथा हक मैंने आपके सामने रखा कि कुरान को समझा जाए। फिर कुरान के हकूक में से एक बहुत अहम जो हक है वो ये कि कुरान को जो है वो दूसरों तक पहुंचाया जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बल्लिगु अन्नी वलो आया, एक आयत भी कुरान की तुम तक पहुंचे तो तुम उसको दूसरों तक पहुंचाओ, उसको आगे पहुंचा दो। तो ये कुरान का एक और हक है कि इसकी तबलीग की जाए। फिर कुरान का यानी ये पांचवा हक मैंने आपके सामने रखा। छठा हक कुरान का ये है कि इसको कायम किया जाए, यानी इसके अंदर जो अहकामात आए हैं तो कायम करने में दो उसके समझें के पहलू हैं। पहला पहलू ये है कि इस पर हम अमल करें इंफरादी ज़िंदगी और अपनी अपनी ज़ात पर इसको कायम करें, और दूसरा पहलू ये है कि इसको पूरे मुआशरे और पूरी जो है वो हमारे निज़ाम पर जो है जो निज़ाम ज़िंदगी है उस पर इसको कायम किया जाए, इसको नाफिज किया जाए। तो यानी पहला जो मामला है कि हम अपनी इंफरादी ज़िंदगी में इस पर अमल करें, उसके बगैर निजात मुमकिन नहीं। कुरान में जहाँ जहाँ तस्करा आया है जन्नतियों का, तो या ईमान के साथ अमल सालेह का तस्करा है या ईमान के साथ तक्वा का तस्करा है, यानी कोई ना कोई ईमान के साथ ऐसी बात ज़रूर कही गई है जो अमल के हवाले से हो, और कहीं पर कुछ स्पेसिफिक आमाल को जो है वो बयान कर दिया गया है। तो कुरान पर अमल के बगैर इसका जो हक है वो अदा नहीं होता। यानी एक इंसान ये बात कहे कि मैं इसको अल्लाह की तरफ से किताब मानता हूँ, अल्लाह की तरफ से नाजिल करता है, इस बात का दावा भी करे और उसके बावजूद इस पर अमल ना करे, तो उससे बढ़कर कोई दो चेहरे वाला शख्स है वो नहीं हो सकता, कोई दो रुखा कोई मुनाफिक नहीं हो सकता। तो ये उसका अहम उसके अहम तरीन हकूक में से है कि कुरान के जो अहकामात हैं उन पर अमल किया जाए। जिस चीज़ को कुरान ने हलाल किया है उसको हम हराम समझें और उसको इख्तियार करें, जिसको हराम करार दिया है उसको हराम समझें और उससे बचें। तो ये कुरान के हकूक में से अहम हक है कि इस पर अमल करना इंफरादी ज़िंदगी में और इज्तिमाई ज़िंदगी में, यानी जो दूसरा इसका पहलू है इसको कायम करने के हवाले से कि इसके अंदर विरासत के अहकामात हैं, इसके अंदर खानगी ज़िंदगी के अहकामात हैं, किन औकात में कमरे के अंदर बच्चे दाखिल होंगे तो इजाज़त लेकर दाखिल होंगे, किन औकात में दाखिल होंगे तो इजाज़त लेकर दाखिल होने की जरूरत नहीं, घर में दाखिल हो तो सलाम करो, ख़वातीन के हवाले से इसमें कि बाहर निकलें तो उनका जो है वो लिबास कैसा हो, घर के अंदर कैसा हो, मर्दों को क्या हुक्म दिया जा रहा है कि नज़रें झुकाएं। तो ये माशरती मामला। फिर माशी हवाले से सूद को करार दिया कि ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग है। फिर इसके यानी दीन के गलबे के हवाले से इसके अंदर आयात हैं, अहकामात मौजूद हैं। तो ये जो पूरा का पूरा पैकेज है माशरे के लिए और हमारे निज़ाम ज़िंदगी के लिए, उसके माशी निज़ाम के लिए, उसके माशरती निज़ाम के लिए, उसके सियासी निज़ाम के लिए, कुरान का जो पैकेज है, कुरान के जो अहकामात हैं उनको कायम करना, उसके लिए कोशिश करना, ये भी कुरान का एक हक है। और उसके नतीजे में हमारा ही फ़ायदा है, जो बनी इसराइल ने इसको कायम नहीं किया अपनी किताब को, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वलो अन्नहुम अकामुत तौरात वल इंजील, अगर ये कायम करते तौरात और इंजील को तो क्या होता उनके साथ,
अकलू मिन फौकहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम, तो ऊपर से भी उनको रिस्क मिलता और नीचे से भी रिस्क उनके लिए निकलता। तो आज हम हालात का रोना रोएं और इस किताब को अपने मुल्क के अंदर नाफिज करने के लिए कोई जद्दोजहद और कोई कोशिश ना करें, तो हम ये तवक्को ना रखें कि अल्लाह की तरफ से हमारे लिए कोई ऊपर से और नीचे से रिस्क निकलेगा और हमारे मामलात में बरकत जो है वो शामिल होगी। तो ये कुरान का छठा हक है जो मैंने आपके सामने रखा। उन हकूक को एक दफ़ा रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहली बात यह कि ईमान लाना, और उसके बारे से मैंने तफसीली तमहीद आपके सामने एजाज कुरान की रखी है। फिर दूसरी बात यह कि इसकी तिलावत करना, इसको याद करने की कोशिश करना, इसकी तबलीग करना, एक आयत भी पहुंच जाए तो उसको पहुंचाना आगे लोगों तक, और इसको कायम करना। कायम करने में दो बातें हैं, अपनी ज़ाती ज़िंदगी में इस पर अमल करना और इज्तमाही ज़िंदगी में इसको जो है इसके अहकाम को नाफिज करना। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि कुरान के हुकूक को समझने की और उनको अदा करने की तौफीक अता फरमाए, और जो कोताहियाँ हमसे होती हैं अल्लाह उससे सिर्फ नज़र फरमाए, और क़यामत के दिन इस कुरान को हमारे हक में शफात करने वाला बनाए, हमारे खिलाफ शफात करने वाला ना बनाए। قولوا قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه.